Hello students, today I am going to explain you your third chapter, types of software. Before going to explain this, I want to explain you what is software. The information that you display on your computer screen that is in readable format is called software. जो information आपको आपके computer के screen पर मिलती है जिसे आप सिर्फ पढ़ सकते हो वो होते हैं आपके पास software या set of programs, set of instructions that make a program and such like these set of programs are called software. A computer software is a collection of program and procedure that instructs a computer how to perform different types of task. Computer software क्या है? बहुत सारे program का set है जो computer को ये instruction देता है कि उसने किस तरीके से अपने काम को perform करना है. So there are two types of software. First is system software and second is application software. Diagram में given है आपके पास software. इसके two types है system software, application software. System software is further divided into four parts: operating system, language processor, device driver, utility. Application software, general purpose software, specific purpose software, and customized purpose software. So I am going to explain the first type, system software. What is system software? It is a collection of one or more program which are designed to control the overall operation and performed of a computer system. ये एक से ज़्यादा program का set होता है जिसको design किया गया है ताकि वो क्या कर सके computer system के function को operation को control कर सके. तो ध्यान रखना जो computer के function को control कर सके वो है system software. A system software act as an interface between the user and the computer. System software interface की तरह काम करता है किनके बीच में? User के बीच में और computer के बीच में. Some of the function is performed. क्या क्या काम करता है? To read data from the input device. Input device से data को read करता है. Transmit the process information to output device. Information को process करके output device को देता है. To check the working order of all the peripheral devices. Peripheral devices जितने भी input output devices computer के साथ जुड़े हुए उन सबके काम को किस तरीके से perform कराना उनके working order को वो check करता है. To convert data and instruction into binary form. Data और instruction को computer के binary form में convert करता है. तो हम पढ़ेंगे system software के चार type: operating system, language processor, device driver and utility software. तो फर्स्ट टाइप है आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम. व्हाट इज ऑपरेटिंग सिस्टम? सिंपल सी एक डेफिनेशन है. ऑपरेटिंग सिस्टम एक इंटरफेस का काम करता है किनके बीच में? यूज़र और कंप्यूटर के बीच में. अगर ऑपरेटिंग सिस्टम है तभी आपका कंप्यूटर रन होता है. अगर आपका कंप्यूटर रन होगा तो अभी यूज़र कंप्यूटर को यूज़ कर सकता है. तो हम पढ़ेंगे द ऑपरेटिंग सिस्टम इज क्लासीफाइड इंटू GUI एंड CUI. ऑपरेटिंग सिस्टम को हम टू टाइप में डिवाइड करते हैं GUI एंड CUI में. सीधा हम यहाँ पर आ गए GUI एंड CUI में. GUI ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस एंड CUI करेक्टर यूज़र इंटरफेस. व्हाट इज ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस? ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस होता है कुछ आइकन्स आपके कंप्यूटर पर बने होंगे, कुछ पिक्चर आपके कंप्यूटर में बनी होंगी जिस पर आप क्लिक करके कंप्यूटर को यूज़ कर सकते हो. लाइक आपके डेस्कटॉप पर, कंप्यूटर के डेस्कटॉप पर शॉर्टकट आइकन्स बने होते हैं, फाइल फोल्डर्स के आइकन्स होते हैं. आप उन पे क्लिक करोगे और कंप्यूटर उसके अकॉर्डिंग आपको रिस्पॉन्ड करके आपको आंसर देता है. तो ये होता है आपके पास ग्राफिकल यूजर इंटरफेस. व्हाट इज करेक्टर यूजर इंटरफेस? इट इज आल्सो नोन एज CUI. दिस टाइप ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम रिक्वायर्स यू टू टाइप कमांड इन ऑर्डर टू इंटरेक्ट विद द सिस्टम. देखो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस में हमें कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, सिंपल माउस से क्लिक करना है और यूज करना है. लेकिन जो करेक्टर यूजर इंटरफेस है इसमें अगर आपको कंप्यूटर का कोई काम देना है तो आपको कमांड को लिखना पड़ेगा. कमांड को लिखने के लिए यूनिक्स और डोज आर पॉपुलर करेक्टर यूजर इंटरफेस. आजकल जो यूनिक्स और डॉस ऑपरेटिंग सिस्टम है वो करेक्टर यूजर इंटरफेस के रूप में काम किए जाते हैं. ऑपरेटिंग सिस्टम के फंक्शन क्या है? फर्स्ट आपके पास प्रोसेसर मैनेजमेंट, सेकंड मेमोरी मैनेजमेंट, थर्ड डिवाइस मैनेजमेंट, फोर्थ फाइल मैनेजमेंट. प्रोसेसर मैनेजमेंट, व्हाट इज़ प्रोसेसर मैनेजमेंट? प्रोसेसर एंड ऑपरेटिंग सिस्टम मैनेज द वर्किंग ऑफ प्रोसेसर बाय एलोकेटिंग वेरियस जॉब टू इट. व्हाट इज़ प्रोसेसर? CPU. ऑपरेटिंग सिस्टम क्या करेगा? CPU को एलोकेट करेगा अलग अलग काम, उसको मैनेज करेगा किस तरीके से वो अलग अलग काम को परफॉर्म करेगा. सेकेंड है मेमोरी मैनेजमेंट. मेमोरी मैनेजमेंट कंप्यूटर की मेमोरी को मैनेज करेगा कि किस तरीके की फाइल को कितना स्पेस देना है. ज़्यादा बड़ी साइज है तो उसको ज़्यादा स्पेस देगा, छोटी फाइल है तो उसको कम स्पेस देगा. तो मतलब कंप्यूटर की फाइल को स्टोर करने के लिए मेमोरी को मैनेजमेंट करने का काम भी किसका है? ऑपरेटिंग सिस्टम का. थर्ड है डिवाइस मैनेजमेंट. इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस को किस तरह से मैनेज करेगा, इनपुट की वर्किंग कैसे लेगा, कीबोर्ड की वर्किंग कैसे लेगा, प्रिंटर की वर्किंग कैसे लेगा, इसको भी कौन मैनेज करता है? ऑपरेटिंग सिस्टम मैनेज करता है. फाइल मैनेजमेंट एंड ऑपरेटिंग सिस्टम कीप ट्रैक ऑफ इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग क्रिएशन, डिलीशन, ट्रांसफर, कॉपी, स्टोरेज ऑफ फाइल्स इन एन ऑर्गेनाइज्ड वे. आप
आप अपनी फाइल को स्टोर कर रहे हो, नई फाइल बना रहे हो, फाइल को डिलीट कर रहे हो, फाइल को कॉपी कर रहे हो, फाइल को मूव कर रहे हो, फाइल से रिलेटेड जितने भी काम है उसको भी मैनेज कौन करता है? ऑपरेटिंग सिस्टम. After that, error detection and security. It provides security by means of password to prevent the misuse of a computer. ये computer का security provide करता है. Security कैसे देता है? Password लगाकर. हम computer में password लगा सकते हैं ताकि कोई भी हमारे computer का misuse ना कर सके. Last है इसके पास job scheduling. In a multitasking operating system where multiple programs run at the same time, the operating system determines which application should run in which order. क्योंकि computer एक साथ एक time पर एक से ज़्यादा काम को perform कर सकता है, तो operating सिस्टम ये डिसाइड करता है कि किस काम को पहले परफॉर्म करना है, किस काम को बाद में परफॉर्म करना है, एंड हाउ मच टाइम शुड बी एलोकेटेड फॉर ईच एप्लीकेशन इन टर्न. और एक काम को परफॉर्म करने के लिए उसको कितना टाइम दिया जाएगा, इतने टाइम के बाद दूसरा काम कब शुरू होगा. तो ये जॉब शेड्यूलिंग का काम भी ऑपरेटिंग सिस्टम करता है. तो कुछ पॉपुलर ऑपरेटिंग सिस्टम है यहाँ पर, विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम, मैक ऑपरेटिंग सिस्टम, लिनक्स. ये तीन क्या है आपके पास? ऑपरेटिंग सिस्टम. तो आज हमने क्या पढ़ा है? सॉफ्टवेयर, व्हाट इज सॉफ्टवेयर, टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर, सिस्टम सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर. हमने एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का भी एक्सप्लेन नहीं किया. सिस्टम सॉफ्टवेयर के हमने पार्ट्स देखे हैं. सिस्टम सॉफ्टवेयर का फर्स्ट पार्ट था आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम. ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम के फंक्शन. आज हमने ऑपरेटिंग सिस्टम के फंक्शन देखे हैं कि किस तरीके से वो कंप्यूटर से काम करवाता है, कंप्यूटर की वर्किंग को कैसे वो कंट्रोल करता है.